पहली जोरदार बारिश से नगर पालिका की पोल खुलती हुई साफ दिखाई दे रही है। शहर के बुधवारी बाजार, शंकर मड़िया सहित मुख्य मार्गों पर पानी भर गया। दुकानों में पानी चला गया तो कई सालों से नालों की साफ सफाई नहीं हुई थी। हालांकि यह पहली बारिश लोगों के लिए सुकून लेकर आई, ठंडक लेकर आई, लेकिन नगर पालिका की पोल खोलती भी साफ दिखाई दी। कहीं तो छिटेगी बेचारी, यहीं आके से चलेंगे कम से कम पानी के साथ।